तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये है मेरा शरीफा का पेड़। तो गाइस मुझे खुशी हो रही कि इसमें अभी शरीफे हो चुके हैं गाइस, और इसमें दो दो शरीफे हुए हैं। और गाइस ये अभी मैं आपको छोटा वाला दिखा रहा हूँ, देख लीजिए गाइस, यहाँ पे है छोटा वाला शरीफा और गाइस इधर बड़ा वाला होगा। और गाइस यहाँ पे बड़ा वाला शरीफा है, आप लोग देख सकते हैं, वो देखिए बड़ा वाला शरीफा। तो गाइस ये नेक्स्ट पार्ट में जब हो जाएंगे बड़े बड़े तब मैं आपको दिखाऊंगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट पार्ट में।